हमने अभी जेसीबी कंपनी की जो GS30 जो मिनी एक्सकवेटर मशीन जो परचेस की हुई है, उनको हम लोगों ने पायलट के रूप में एक स्टार्टिंग की हुई है। इसके अलावा बैकहो लोडर्स मशीन्स थी, ये शुरू से ही म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस में बहुत सक्सेस रही हैं। इसका कारण था, मतलब सब लोगों को जानकारी में है कि इनकी सर्विसिंग जो है दूसरे कंपनियों के अगेंस्ट में बहुत अच्छी थी। तो इनकी जो ऑपरेशन के लिए जो केबिन दिए हुए हैं वो बड़ा स्मूथ है। तो अभी कहीं भी स्पॉट में मशीन या कंजेस्टेड एरिया, तंग गलियों में मशीनें खड़ी हो जाती हैं, बाकायदा ऑपरेटर काम करने के बाद फिर बाकायदा उसमें ताला लगा के आ जाता है। ऑपरेटर भी हमारे इससे बहुत सेटिस्फाई है, उनको ऑपरेट करने में मतलब बिल्कुल ईजीएस्ट मतलब फील होता है। बिल्कुल सिंपल सा फंड है। दिन भर हम 10 लेबर लगा रहे हैं, उसके लिए पैसा इन्वेस्ट हो रहा है, मैन पावर लगी हुई है, संसाधन हमने दूसरे छोटे गैती फावड़ा तसला सब हमको दे के रखे हुए हैं। हमारा नगर निगम का फाइनेंशियल लॉस हो रहा है। उससे बेटर है कि ये वाली मशीन लगा दीजिए, आपका 1 घंटा 2 घंटे के अंदर हमारा काम हो गया। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है ये। मतलब हमारे जो गियर की टीथ घिसने लगते थे तो बार बार हमें चेंज करना, मशीन खड़ी करना, फिर ये सारे इश्यूज आते थे। अभी तक हमें मतलब 4 महीने के मतलब ड्यूरेशन में हमने देखा कि इस तरह के इश्यूज तो अभी तक तो नहीं आए। इससे ये साबित हो रहा है कि ये मशीन हमारे लिए भविष्य के लिए तो बहुत अच्छी है। जेसीबी इज द बेस्ट, देयर इज नो कंपैरिजन बिटवीन अदर्स। पहले टाटा चलाते थे, अभी जेसीबी चला रहा हूँ, उससे थोड़ा आराम है। इसमें 4-5 घंटे चलाता हूँ, उसमें कोई थकान नहीं रहता है। आदमी से 100 गुना ज़्यादा काम करते हैं। जेसीबी 30+ जो है, इससे मैं खुश हूँ, इसलिए कि ये मशीन जो है पावरफुल है और जो सीमेंट के रैम वगैरह जो बनाते हैं उसको ये बड़े आसानी से उखाड़ लेती है। और काम करते समय जो ड्राइवर उसमें बैठा रहता है, कंफर्टेबल रहते हैं वो, और बाकायदा 6-7 घंटे इजीली काम कर लेते हैं। जेसीबी 30+ जब चलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा काम खींचने में ये मदद करती है जी। छोटी मशीन होने की वजह से इसमें जैसे हम लोगों को बड़े बड़े नाले में उतारना पड़ता है, बड़े बड़े नाले कराने पड़ते हैं, तो उसमें ये मशीन अच्छे से चली जाती है और काम करने में आसानी पड़ता है। मैं मशीन से खुश हूँ। इसके पहले की मशीन से मुझे अच्छा लगा ये मशीन। वो वाला मशीन चलाते हैं तो हाथों में दर्द होता है, लेकिन इसमें तो वो बात ही नहीं है। जो हाथ दर्द देता है तो पैरों से भी चला सकते हैं। और रही सवाल, इसमें चेन का दोनों साइड का चेन स्पॉकेट जो है दाता वाला दिया है, चेन गिरने का संभावना ही नहीं है इसमें। ये बहुत अच्छा लगा मेरे को। और जो कुलिया में मशीन नहीं जाती है, बड़ी मशीन, इससे बहुत आसानी से काम कर लेते हैं हम। और बैठने का सीट भी बहुत अच्छी है और हाथ भी दर्द नहीं देते हैं। मशीन में अंदर जाकर बैठते जो चारों साइड का जो कवर दिया हुआ है वो भी अच्छा लगता है, जो पहले मशीन में तो वो सब है ही नहीं है। जेसीबी 30+ में बूम ऑफसेट फीचर जो है बहुत अच्छा दिया हुआ है। अपन को दीवार के सटा के काम करने में या खुदाई करने में पूरा दिख जाता है अपन को काम कैसा करना है। आजू बाजू का भी पूरा नज़ारा दिखता है ताकि कोई हादसा ना हो। डोजर प्लेट जो है हम लोगों को टिग्गा खोद के उसको फैलाना पड़ता है, और जहाँ जाड़ी जनकार जो रहते हैं उसको काट के फिर इसके बाद प्लेन करना होता है। तो डोजर प्लेट जो है हमको बहुत अच्छा लगता है चलाने में, बहुत अच्छा है, पहले का मशीन से भी बहुत अच्छा है। मैं इससे बड़ी बड़ी चट्टानें भी उठाया हूँ, करीब 3-3 टन की, 2.5 टन की पहाड़ी पे पेड़ खोदा हूँ, मोटी मोटी जड़ निकाल दिया हूँ, बड़े बड़े पाइप डाल दिए हूँ, 1 फीट 8 फीट लंबे, 1 फीट मोटे, 1.5 फीट मोटे इस पर, और ले गया हूँ 1-1 किलोमीटर पाइप उठा के, बगैर रुके चली गई। एवरेज सही है सर इसका। जब मैं बोनट खोलता हूँ सुबेरे चेक करने के लिए, इसका आसानी से बोनट खुल जाता है, आसानी से हाइड्रोलिक ऑयल भी चेक हो जाता है, इंजन ऑयल भी चेक कर लेता हूँ बिल्कुल आसानी से, और इसका फ़िल्टर भी बिल्कुल आसानी से सब चेक हो जाता है सर। और जगह जगह हाथ डाल के सफाई कर लेता हूँ।